हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप। मैं हूँ रीना और माँ बेटी के सुपर किचन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, सर्दियाँ हो या बरसात, खाने पीने के जितने ही मज़े होते हैं, बीमारियों का खतरा भी उतना ही रहता है। तो चलिए आज बीमारियों से बचने के लिए ही एक रेसिपी बनाते हैं। इसके लिए हम गैस पे एक पतीला रखेंगे और उसमें डालेंगे 1.5 ग्लास पानी। आप अपने फैमिली के हिसाब से पानी डालें। पानी को हम गर्म होने देंगे और इसमें हम कुछ आयुर्वेदिक चीज़ें ऐड करेंगे, जैसे कि ये आप देख सकते हैं, ये गिलोय हैं। गिलोय की लकड़ी को मैंने धोकर, काट कर, सुखा कर इस तरह से मैंने स्टोर करके रखा है। अगर आपके पास फ्रेश गिलोय अवेलेबल हो तो आप उसका यूज़ करें, वो और ही बढ़िया है। अगर आपको ये नहीं मिल सकता तो आप किसी भी पंसारी के दुकान से ले सकते हैं, बहुत ही आसानी से ये मिल जाता है। सर्दी, खांसी, बुखार, जुकाम, इन सब चीज़ों में तो ये फ़ायदा करता ही है। हमारी इम्यून सिस्टम को भी ये बहुत ही बेहतर बनाता है। यहाँ तक कि डेंगू के बुखार में और भी बहुत सारी बीमारियों से बचने के लिए डॉक्टर भी सलाह देते हैं गिलोय का काढ़ा या जूस पीने के लिए। अब हम इसमें डालेंगे 1/4 छोटा चम्मच हल्दी पाउडर। अगर आपके पास कच्ची हल्दी हो तो आप 1 इंच का टुकड़ा इसमें कूट के डाल दें। आधा छोटा चम्मच हम इसमें डालेंगे सेंधा नमक। ये 1 इंच अदरक के टुकड़े को मैंने अच्छे से धो के बढ़िया से इसे कूट लिया है, आप देख सकते हैं। अगर आप इसे कूट नहीं सकते तो कद्दूकस भी कर सकते हैं, लेकिन एकदम बारीक कर दें ताकि इसका जूस अच्छे से पानी में आ सके। अब इसमें हम डालेंगे 1/4 छोटा चम्मच चाय का मसाला। जी हाँ, चाय का मसाला। ये वो चाय का मसाला है जो मैं घर पे बनाती हूँ, और जब मुझे मसाला चाय बनाना होता है तो मैं इसी मसाले को यूज़ करती हूँ। लौंग, छोटी बड़ी इलायची, काली मिर्च, दालचीनी, तेज पत्ता, सौंठ यानी कि अदरक का पाउडर, इन सभी चीज़ों को एक परफेक्ट मेजरमेंट के साथ तैयार करती हूँ और इसकी रेसिपी मैंने दे रखी है, आप मेरे चैनल पे जाके चेक कर सकते हैं। काढ़े में यूज़ करने के लिए मैंने उसी मसाले में थोड़ी सी मुलेठी पाउडर और थोड़े से पीपली के पाउडर मिक्स करके रख लिए थे। ये 20 से 25 तुलसी की पत्तियां हैं, इसे मैंने अच्छे से धो लिया है। बढ़िया से धोना ज़रूरी है क्योंकि पत्तियों पे थोड़े बहुत धूल मिट्टी होते हैं। और काढ़े में डालने के लिए अगर आपके पास अवेलेबल हो तो आप श्याम तुलसी की पत्तियां ही यूज़ करें, क्योंकि इसमें औषधीय गुण पूरे भरे होते हैं। और अगर नहीं है तो जो है घर पे, जो भी तुलसी का पेड़ है उसी की पत्तियां यूज़ कर लें। अब इसे भी हम डाल देंगे काढ़े में। फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, और मुझे सपोर्ट करने के लिए अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, ये बिल्कुल फ्री है। कढ़ाई में उबाल आ गया है तो अब हम गैस की फ्लेम को एकदम लो पे रखेंगे और कम से कम 10 से 15 मिनट तक हम इसी तरह से इसे उबलने देंगे। हमारे बहुत से ऐसे फ्रेंड्स हैं जो घर का काम तो करते ही हैं, साथ ही उन्हें जॉब पर भी जाना होता है। नतीजा ये होता है कि सुबह के भागम भाग में काढ़े को सब लोग इग्नोर कर देते हैं, तो ऐसा बिल्कुल भी ना करें। आप एक काम ये कर सकते हैं, रात को ही पानी को अच्छे से गर्म करें और ये सारी चीज़ें उसमें डाल के ढक के रख दें। सुबह जब आपको इसे पीना हो तो आप एक तरफ अपना काम करते रहिए और दूसरी तरफ इसे गैस पे चढ़ा दीजिए। 1 से 2 मिनट तक पकने दीजिए ताकि बढ़िया से अच्छा गर्म हो जाए। फिर आप इसे छान के इसका सेवन करें। तब भी ये उतना ही काम करेगा जितना कि ये 15 से 20 मिनट पकाने के बाद काम करेगा। तो आपको जो भी तरीका आसान लगे, आप उस तरीके से काढ़े को बना के इसका सेवन कर सकते हैं। सर्दियाँ हो या बरसात हो, स्टार्ट होते से ही बीमारियां भी स्टार्ट हो जाती हैं। ऐसे में अगर हम इस काढ़े का सेवन करते हैं रोज़ सुबह खाली पेट, बहुत ज़्यादा नहीं, थोड़ा थोड़ा ही लीजिए, आधा आधा कप लीजिए, इससे ज़्यादा लेने की ज़रूरत नहीं है। क्वांटिटी कम करके बच्चों को भी इस काढ़े को आप पिला सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, कोई परेशानी नहीं होगी, बस मात्रा थोड़ी कर दीजिए। क्योंकि इनमें जो भी चीज़ें हैं वो सारी की सारी चीज़ें ऐसी हैं जो हमें वायरल फीवर से या फिर मौसम के फीवर से, सर्दी, बुखार, ज़ुकाम, कफ, खराश, हर एक चीज़ से हमें छुटकारा दिलाएगी। हमारे इम्यून सिस्टम को बेटर करेगी, इम्यूनिटी बूस्टर का काम करेगी ये काढ़ा। अगर आपके पास इनमें से कोई चीज़ ना हो तो आप उसे स्किप कर दें, जो हो वो डाल के काढ़ा बनाएं, लेकिन बनाएं ज़रूर। अगर नहीं कुछ है तो आप सिर्फ गिलोय को ही उबाल के उसे पी सकते हैं। आयुर्वेद में गिलोय को अमृता नाम दिया गया है, यानी कि ये अमृत की तरह काम करता है, इसीलिए इसे अमृता कहा गया है। तो फ्रेंड्स, आप इसका यूज़ ज़रूर करें। देखिए, बातों ही बातों में हमारा काढ़ा भी पक चुका है, क्वांटिटी भी इसकी काफ़ी कम हो गई है। तो अब हम गैस को ऑफ करेंगे और इसे हम सर्व कर लेते हैं। लीजिए, गर्मा गर्म काढ़ा बनके तैयार है। और जितना मैं अभी ग्लास में निकाल रही हूँ, इतनी क्वांटिटी में काढ़ा एक आदमी के लिए एकदम परफेक्ट है।
अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा नींबू का रस, क्योंकि नींबू के बिना अभी ये काढ़ा अधूरा है। इसके बाद आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें शहद या गुड़ मिला सकते हैं, या फिर इसे ऐसे भी ले सकते हैं। मैं तो फिलहाल ऐसे ही लेने वाली हूँ। फ्रेंड्स, अगर आपको सर्दी या बुखार कुछ हो भी गया है तो आप दवाइयों के साथ साथ इसका भी सेवन करें। बस दवाइयों के और इसके बीच में 1 घंटे का गैप रखें। फ्रेंड्स, अगर आपको कफ की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो गई है, सर्दी बहुत तेज़ हो गई हो, तो आप इस काढ़े को इतनी ही क्वांटिटी में दिन में 3 बार ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं आएगी। और कफ, सर्दी या खांसी जो भी हो, अगर कम होता जा रहा है तो आप इसका डोज कम कर दें। रेगुलर लेने के लिए आप इसे सुबह खाली पेट लें मॉर्निंग में। तो फ्रेंड्स, मुझ पे भरोसा करके आप इस काढ़े को एक बार जरूर ट्राई करें, प्रैक्टिकल करके देखिए, रिजल्ट आपको बेस्ट मिलेंगे, क्योंकि हमारे घर में भी रोज सुबह यही काढ़ा पिया जाता है। तो फ्रेंड्स, आप भी इस काढ़े को बनाइए, सुबह खाली पेट इसका सेवन करें और अपने परिवार को बीमारियों से बचाइए। वीडियो को एंड तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप हमेशा स्वस्थ रहें, मस्त रहें और खुश रहें। इसी कामना के साथ मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए फ्रेंड्स, राधे राधे।